हेलो दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ देखिए अभी स्टूडेंट है यहाँ पे। अभी ये इन्वर्टर की पीसीबी है जिसमें अभी देखिए ट्रेसिंग का वर्क कर रहे हैं। पूरी तरह से देखिए प्रैक्टिकली वर्क करते हुए। चलिए जानते हैं इनसे कि इसमें क्या काम कर रहे हैं। अच्छा, बता सकते हैं क्या काम कर रहे हैं आप इसमें? मैं सर ट्रेसिंग कर रहा हूँ उसकी। अच्छा, ट्रेस सर्किट की ट्रेसिंग कर रहे हैं इसकी। चार्जिंग सेंस की। अच्छा, चार्जिंग सेंस की। अच्छा, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे अभी इसे देखिए पूरी तरह से प्रैक्टिकली वर्क कर रहे हैं अभी ट्रेसिंग करते हुए। अगर आप भी इन्वर्टर का अगर पीसीबी का प्रॉपर चिप लेवल कोर्स करना चाहते हैं तो हमारे दिए गए नंबर पर कॉल कर सकते हैं। नियर बाय लोकेशन है उत्तम नगर ईस्ट, न्यू दिल्ली।